वीडियो शुरू होने से पहले बताना चाहूँगा, आप अपने ईयरफोन पे लिखे एल को अपने लेफ़्ट साइड में और आर को अपने राइट साइड में लगा लीजिए। एक पेशेंट के फिनरल से थॉमस अपने घर पहुंचा और डिनर करके सो गया। थॉमस डिसूज़ा एक जाना माना साइकोलॉजिस्ट था। उसके पास केस भी बड़े अजीब व गरीब ही आते थे। आज का पहला केस भी ऐसा ही आया। थॉमस ने पहले पेशेंट को बुलाया तो एक औरत आई और उसने बताया कि उसे हर जगह उसके पति दिखाई देते हैं, लेकिन हैरान कर देने वाली बात ये थी उसके पति को मरे हुए 3 महीने बीत चुके थे। वो औरत चाहती थी कि थॉमस उसके दिमाग से उसके पति की सारी यादें मिटा दे। थॉमस ने उसका और उसके पति का नाम पूछा तो उसने नाम मार्था क्रूज, वाइफ ऑफ एल्बर्ट क्रूज बताया। थॉमस ने कमरे के खिड़की दरवाजे को बंद किया और लाइट ऑफ करके शुरू की हिप्नोसिस थेरेपी। हमने उस तस्वीर को ध्यान से देखो, जो मैं पूछूंगा उसका जवाब देना। तुम्हारा नाम क्या है? तो उसने अपना नाम मार्था क्रूज बताया। तुम्हारे पति का क्या नाम है? लेकिन इस बार उस औरत का जवाब सुनकर थॉमस थोड़ा परेशान हो गया और उससे दोबारा वही सवाल पूछा, लेकिन इस बार भी उस औरत का जवाब वही था। थॉमस ने घबराकर थेरेपी वहीं ख़त्म की और उस औरत को ये कहकर वहाँ से बाहर निकाल दिया कि उसे इस क्लिनिक नहीं किसी मेंटल असाइलम की ज़रूरत है। इस केस के बाद थॉमस ने आज की सारी अपॉइंटमेंट कैंसिल कर दी और घर निकल गया। फ़ोन पे बात करते करते थॉमस ने अपने कमरे का दरवाज़ा खोलकर बस अंदर घुस ही रहा था कि अंदर का मंजर देख उसके होशो हवास उड़ गए। उसके घर की सारी दीवारों पर किसी के जूतों के निशान छपे थे और उस पर हैरान कर देने वाली बात ये थी निशान घर की सीलिंग पर भी थे। थॉमस ने घबराते हुए पुलिस को कॉल की और सारी बात बताई। थोड़ी देर बाद जब पुलिस उसके घर आ पहुंची तो थॉमस ने पुलिस के साथ चलते चलते उन्हें सारी बात बताई कि अंदर का नज़ारा देख थॉमस की बात आधी पर ही खत्म हुई। कमरे में कहीं भी किसी भी चीज़ का कोई निशान नहीं था और सारी चीज़ें अपनी जगह ठीक से रखी थी। इस बार वो पुलिस ऑफिसर भी थोड़ा गुस्से में बोला, क्या हुआ? क्या है यहाँ पर? सब कुछ ठीक तो है? थॉमस को भी ये सब उसका वहम लगा तो थॉमस जाकर रेस्ट करने लगा। उसकी आंख लगे बस थोड़ी ही देर हुई थी कि उसने जब करवट बदली तो पाया कि वो इस वक्त अपने घर के बेड पर नहीं था। जब थॉमस खुद को होश में लाया तो चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा था। घबराकर थॉमस जैसे ही उठा तो उसका सर किसी लकड़ी के तख्ते से टकराया और वो अब समझ चुका था कि वो किसी लकड़ी के बक्से में बंद है। घबराहट में थॉमस की सांसें भी पूरी नहीं आ रही थी कि उसी की आधी आती सांसों में उसे एक आवाज़ और सुनाई दी। थॉमस अब समझ चुका था कि जिस बक्से के अंदर वो इस वक्त मौजूद है वो एक कॉफिन है। मदद मांगते हुए एक जोरदार चीख मारकर नींद से जागा और इधर उधर देखा तो पाया वो एक कब्रिस्तान में था कि तभी उसकी नज़र बराबर में ही बनी एक कब्र पर गई जिस पर लिखा था मार्था मॉरिस इन आवर लविंग मेमोरीज फ्रॉम 1985 to 2015। ये देखकर थॉमस के खून एकदम से ठंडा पड़ गया। उसे समझ में आ गया था दरअसल ये सब जो कुछ भी उसके साथ हुआ आज से 3 महीने पहले थॉमस के दोस्त पेन मॉरिस ने बताया कि
उसकी बीवी मार्था मॉरिस से मरने पर करोड़ों की वसीयत बेन के नाम हो जाएगी और बेन ने थॉमस को उस वसीयत में से आधा हिस्सा देने का वादा किया और थॉमस भी राजी हो गया और धीरे धीरे थॉमस ने मार्था का ब्रेन वॉश करना शुरू किया। और एक दिन जब बेन मार्था को लेकर थॉमस के क्लिनिक पहुंचा और थॉमस ने भी वैसा ही करा जैसा बेन ने कहा था और क्लिनिक से दोनों को घर पहुंचे लगभग 2 घंटे ही हुए थे कि मार्था ने एक पंखे से लटक कर आत्महत्या कर ली। और आज से 1 दिन पहले थॉमस जिस फ्यूनरल से आया था वो खुद मार्था मॉरिस का ही था। ये सब चीज़ें थॉमस के दिमाग में चल ही रही थी कि किसी ने उसके कान पर अपनी गर्म सांसें छोड़ते हुए कहा, जाकर बचा ले अपने उस दोस्त को जिसके साथ तूने इसकी शुरुआत की थी। थॉमस के तो हाथ पैर जैसे उसी जगह जाम हो चुके थे, लेकिन फिर भी घबराते हुए उठकर थॉमस लड़खड़ाते हुए भागा और अपनी गाड़ी में बैठकर सीधा बेन के घर पहुंचा। उसने बेन के घर की डोरबेल बजाई और दरवाज़ा खुला। इससे पहले कि थॉमस कुछ कह पाता, बेन ने उसकी हालत देखकर पूछा, क्या हुआ तुझे? इतना घबराया हुआ क्यों है तू? सब ठीक तो है ना? बेन ने थॉमस को अंदर बुलाया और जब सारी बात सुनी तो एक ठंडी सांस लेते हुए बेन बोला, मैं इसे नहीं सिर्फ तुझे मारूंगी। और अपनी बात पूरी करके बेन ने कमरे की ओर इशारा करते हुए कहा, देख उसको तो मैं पहले ही मार चुकी हूँ। थॉमस भी बेहद डर गया क्योंकि अभी जो कुछ भी बेन ने उससे कहा था वो किसी को भी डरा देने लायक था। लेकिन फिर भी हिम्मत करते हुए थॉमस उस कमरे की ओर बढ़ा और जब लाइट ऑन करके थॉमस ने देखा तो उसके ठीक सामने पड़ी थी बेन मॉरिस की लाश। घबराता हुआ थॉमस पीछे हटा तो देखा दूसरी तरफ एक और बेन खड़ा था जो उसे देखकर एक अलग ही आवाज़ में हंसने लगी। और यही आवाज़ घर के हर कोने से थॉमस के कानों पर टकरा रही थी और इसी के साथ साथ कुछ और आवाज़ें आने लगी जो थॉमस के दिमाग में चारों ओर घूम रही थी और थॉमस जैसे पागल सा होता जा रहा था। आज इस बात को लगभग 2 साल बीत चुके हैं। हाय, माई सेल्फ थॉमस डिसूजा, आई एम अ साइकोलॉजिस्ट। मैं पागल नहीं हूँ, बस उनका इलाज करता हूँ। आप आओ ना कभी मेरे क्लिनिक में, आओगे ना? आई होप गाइज आपको कहानी पसंद आई होगी। आप प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना क्योंकि एक स्टोरी बनाने में बहुत मेहनत लगती है। प्लीज़ लाइक कर देना। स्टे ट्यून, इफ़ यू ट्यून आउट यू गोना बी लूज आउट।